इत्रिफल उस्तेखदूस यूनानी मेडिसिन है जो मशहूर माजून है। आधी चम्मच 1 कप निवाई पानी में डालकर सुबह को नाश्ते के आधे घंटे बाद चाय की तरह पीनी है और रात को सोते समय 1 कप निवाई पानी में आधी चम्मच डालकर पीनी है। पुराने से पुराना नज़ला, जुखाम, खांसी, जुखाम में फायदा पहुंचाती है। लहू सपिस्ता ख्यार सबरी, लहू सपिस्ता ख्यार सबरी और इत्रिफल उस्तेखदूस दोनों की आधी आधी चम्मच मिलाकर 1 कप निवाई पानी में सुबह को नाश्ते के आधे घंटे बाद और रात को सोते समय अगर जल्दी फायदे के लिए करना है तो लहू सपिस्ता ख्यार सबरी को मिला ले।